अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त पंजाब के मुख्तलिफ जिला सैलाब में डूब चुके हैं और पिछले 48 घंटों में मजीद 3 लाख अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जा चुका है और अब तक तकरीबन 13 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हुए हैं। 33,000 से ज्यादा देहात डूब चुके हैं और 40,000 से ज्यादा लोग रिलीफ कैंपों में पनाह लेने पर मजबूर हैं। इस वक्त जो इलाके सबसे ज्यादा मुतासर हुए हैं वो है नारोवाल, मुजफ्फरगढ़ और सियालकोट। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज शरीफ इस रिलीफ ऑपरेशन की खुद निगरानी कर रही है। तो आए दोस्तों, सब मिलकर दुआ करें कि अल्लाह पाक हमारे सलाबदा बहन भाइयों को इस आजमाइश से निकाले। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज।